नमस्कार दोस्तों, विनीत एक्जॉटिक बर्ड एट नागपुर में आपका स्वागत है। जैसे थंबनेल से आज आपको पता चल ही गया होगा कि काकाटेल बर्ड का फेदर प्लकिंग। अब फेदर प्लकिंग क्यों होता है ये पुराने लोगों को तो पता है, लेकिन जो नए बर्ड लवर है और ख़ास तौर से जिनको काकाटेल पालना है, मतलब काकाटेल रखना है, शौकिया रखना है, उस कंडीशन में क्या होता है कि काकाटेल लेते हैं, मेल फीमेल प्रॉपर रहता है और कुछ दिनों में अंडे बच्चे भी हो जाते हैं। जैसे एक साल लगता ही है, नया अगर काकाटेल ले आएंगे तो उनको 1 साल 1.5 साल लगता ही है अंडे बच्चे होने के लिए। तो जो नए शौकीन है, जो बर्ड लवर है और स्पेशली काकाटेल रख रहे हैं, तो अगर उनके यहाँ आने के बाद बच्चे होते हैं, अच्छे से बच्चे बड़े हो जाते हैं और जब उनको पंख आना चालू हो जाता है या फेदर आना चालू, जिसको फेदर बोलते हैं, जो छोटे छोटे पंख आते हैं, और उस टाइम अगर उनके पंख उनके ही पेरेंट्स नोचना चालू कर दे तो अपन परेशान हो जाते हैं कि ये क्या हो रहा, अब क्या किया जाए। ये मेरे साथ भी हुआ है, लेकिन फिर मैंने थोड़ा सा शुरू में हुआ था तो मैंने इसकी जानकारी पता किया कि ऐसा क्यों होता है, क्या होता है। जो हमारे दोस्त भाई है या बाकी और यूट्यूब से या इधर से जानकारी लिया, उसके बाद पता चला है कि काकाटेल का एक स्वभाव होता है, गुणधर्म होता है कि वो खाली टाइम में तिनके को चबाते रहता। तिनका मतलब जैसे सूखा घास हो गया या झाड़ू का कुछ डंकल टाइप, जैसे अपन साग सब्जी देते, पालक देते, मेथी देते और ये सूख जाती है तो वो केज में पड़ा रहता, पिंजरे में पड़ा रहता, तो उसको वो चबाते रहते। जैसे ऐसा नहीं कि वो खाली वही काम करते, जब उनके पास खाली टाइम होता है, बच्चों को फीड हो गया, खुद का खाना हो गया और कुछ काम नहीं है, तब वो तिनके को चबाते रहते हैं। जंगल में रहते तो घास फूस चबाते रहते और अपना जो हॉबी है, उनका हॉबी बोल सकते हैं, वो पूरा कर लेते हैं। लेकिन हम लोग जैसे कॉलोनी का सफाई करते हैं और कॉलोनी की सफाई के साथ साथ पूरा कॉलोनी का कचरा निकाल लेते हैं और कचरे में वो तिनका जैसे सूखा मेथी, पालक और कुछ झाड़ू वगैरह रखते हैं, जो मैंने इमेज में दिखा रखा है। वो झाड़ू भी अपन कॉलोनी के अंदर रख सकते हैं, तो वो भी सब निकाल लेते हैं। उस टाइम क्या होता है कि उनका जो हॉबी है और वो पूरा करने के लिए कुछ साधन नहीं रहते उनके पास, और उसी टाइम अगर बच्चे के फेदर निकलना चालू हुआ तो वो बच्चे के फेदर नोचना चालू कर देते हैं। और यही सबसे बड़ी गलती अपने से हो जाती है। और फिर उनको क्या है, वो आराम से जो पंख आने वाले रहते बच्चों को, फेदर्स आने वाले रहते, उनको धीरे धीरे नोचना चालू कर देते हैं। बच्चों को खाना खिलाना और खाली टाइम में बच्चों के फेदर्स नोचना, तो इस तरह वो बच्चे पूरे गंजे हो जाते हैं। अपन ने ये भी देखा होगा काकाटेल की कॉलोनी में कि बड़े काकाटेल भी आपस में सर के ऊपर के बाल नोचते रहते हैं। जहाँ तक मैक्सिमम काकाटेल सर के ऊपर गंजे ही रहते हैं। अब वो गंजा होना ये कोई बीमारी नहीं है, या तो उसको दवाई भी नहीं ले सकते, वो उनका हॉबी है। तो इसलिए मैक्सिमम ऐसी प्रॉब्लम ना आए कॉलोनी के अंदर, बच्चे का फेदर ना नोचे या बड़े काकाटेल का बाल ना नोचे आपस में। इसलिए उनके कॉलोनी के अंदर हरदम कोई ना कोई तिनका नुमा चीज़ पड़ी रहनी चाहिए। जैसे मैंने साथ में एक वीडियो भी बनाया और वो वीडियो भी इसमें दिखा रहा हूँ मैं, इससे आपको पता चल जाएगा और 100% यकीन हो जाएगा कि नहीं, ये इनका हॉबी होता है। ये वीडियो बनाने के लिए भी मुझे काफ़ी टाइम कॉलोनी के अंदर बैठना पड़ा, वेट करना पड़ा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अपन ने झाड़ू रख दिया और वो बर्ड आके उनको नोचना चालू कर दिया। उनका जब मर्जी होगा तब आएंगे वो, तब अपना हॉबी पूरा किएंगे। इससे मतलब आपको पता चल ही गया होगा कि जैसे खेत साफ सफाई करते तो कुछ तिनके, कुछ झाड़ू या कुछ सूखा जो भी होता है तिनके टाइप, वो वैसे के वैसे ही कॉलोनी में रखना है। तो इससे समझ में आ ही गया होगा कि जो बर्ड के फेदर निकले जाते हैं या कुछ काकाटेल गंजे हो जाते हैं, तो अपने गलती से ही होते हैं, ना कि उनको कोई बीमारी है, ना उनका कोई प्रॉब्लम है। जो प्रॉब्लम रहता है अपना, जो अपन बर्ड रखते हैं, अपना ही प्रॉब्लम है ये। तो इसलिए चलो ऐसी गलती दोबारा ना हो, इसलिए मेरे से हो गई, लेकिन आप लोगों से भी ना हो, इसलिए ये वीडियो बनाया। वीडियो बनाने का यही मकसद था कि जो मुझे पता चला है वो आप सब लोगों तक पहुंच जाए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे।
फिर मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ।